छींक आने पर यह गलती कभी मत करना, वरना आपकी जान भी जा सकती है। और हमारे नबी ने छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहने को क्यों कहा है, वह भी जान लो। दरअसल जब हवा के साथ बैक्टीरिया या धूल के पार्टिकल्स हमारे शरीर में दाखिल होते हैं, तो इम्यून सिस्टम तुरंत अलर्ट हो जाता है। इन्हें बाहर निकालने के लिए छींक आती है, जिसकी स्पीड 160 किलोमीटर प्रति घंटा तक हो सकती है। लेकिन ध्यान दो, छींक रोकने की कोशिश आपकी नसों और ब्रेन को भी डैमेज कर सकती है। इसके अलावा छींकते वक्त कुछ सेकंड्स के लिए हमारी सांस, दिल की धड़कन और बॉडी के कई हिस्से जैसे ठहर जाते हैं, मानो अल्लाह ने हमें एक नई जिंदगी दे दी हो। इसलिए छींक आने पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए।